नमस्कार। आज हम जल नेति का अभ्यास करेंगे। इसके लिए हमें जल नेति के लोटे में थोड़ा गुनगुना पानी लेकर उसमें नमक मिलाना है। अब आप अपनी गर्दन को टेढ़ा करते हुए एक नासिका छिद्र से पानी को डालें। याद रहे, आपका मुंह खुला हो। आप अपनी श्वसन क्रिया मुंह के द्वारा ही करें। यह अभ्यास आप नियमित रूप से सुबह कर सकते हैं। वह साइनस की समस्या होने पर इस अभ्यास को जरूर करें। यही अभ्यास आपको दूसरे नासिका छिद्र से करना है। आशुतोष शशांक